कितने मेहर अली किथे तेरी सना गुस्ता है अखी कितें जा लड़ियाँ और आज जनाब हम मौजूद हैं आस्थाना आलिया गोला शरीफ पर मैं हूँ मतलब तो सीधा मतलब तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मल्टी टाक तो जनाब यहाँ पर बड़े रूहानी मनाजर आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पर जो है ये दरबार शरीफ है जनाब बी नसीरुद्दीन नसीर अलैहि अलरह का ये आप देख रहे हैं मंद बड़ी तादाद में यहाँ पर सारा दिन जो है पुराने पाक की तलावत और दुआएं पढ़ते हैं उनके लिए और ये आप देख रहे हैं ये सारे इनके यहाँ पे जो इंतज़ामिया के लोग भी बैठे हुए हैं और ये ये आपको मनाजर नज़र आ रहे हैं ये जनाब पीर सिरुद्दीन साहब आप इस्लाम के लिए बड़ी खिदमात हैं और बड़े सारे अफ़रा पीर में शुक्र नमजार है अच्छा जी ये, ये पीर मेर अली शाह साहब का मज़ार है पहले तो अच्छा। तो ये आपको दिखाते हैं हम जी पीर मेर अली शाह का दरबार शरीफ है और साथ इनके जो बेटे जनाब पीर गुलाम मयूद्दीन बाू जी सरकार और अभी हम आपको साथ साथ उधर भी लेकर चलते हैं बाहर सैन में एक बड़ा होज़ बनाया हुआ है अक़ीदतमंद जो आते हैं और नमाज पढ़ते हैं के लिए यहाँ पे बुजुर्ग के साथ ये आपको सैन में नज़र आ रहा है और यहाँ पर जनाब देखें ये हवाल पार्टी भी यहाँ के पूरे इंस्ट्रूमेंट के साथ यहाँ पर क्योंकि महफल हुई है हम तो लास्ट टाइम जो है वो दुआ में शामिल हो चुके हैं ये सामने आपको नज़र आ रही है मस्जिद है और काफ़ी सारे लोग नमाज पढ़ रहे हैं हम तो पहले नमाज पढ़ चुके हैं अभी तो ये आपको जिस होज के लिए मैं बता रहा था यहाँ पर ये आपको नज़र आ रहा है ये इसको देख लें आप ये नज़र आ रहा है आपको ये यहाँ पर लोग वजू कर रहे थे और दूसरे लोग भी जो फ़ौज में वजू नहीं करना चाहते वो यहाँ पर भी कर सकते हैं तो अभी चलते हैं बाहर ये पहले आपको ये मजार शरीफ है जो वहाँ पर लेके चलते हैं और यहाँ पर जना तो तो वारद महरम का मेदार शरीफ है पीर मेरे साहब के बुजुर्गवार ये आपको सामने नजर आ रहे हैं और उनके साथ उनके भाई और ये उनके उस्ताद थे हज़रत मौला मोहम्मद गाजी ये पहले मक्का में थे फिर उसके बाद जो है आ, जी साहब के वालद के साथ उनकी और मोहब्बत की वजह से वो यहीं पर रुके और उनके बच्चों को भी इन्होंने इल्म हदीस का जो इलम है उसको हज़रत गाज़ी साहब से उनने सीखा है ये अभी हम बाहर जा रहे हैं ये बकायदा यहाँ पर जूते रखने के लिए ये आपको तो देखते नज़र आ रहा है ये जूते रखने के लिए रखा हुआ है ताकि आपको पता ही है जूते भी चोरी हो जाते हैं ये हमने अपने जूते लिए हैं अभी आपको बताते हैं ये आपको नज़र आ रहे हैं सारे ये ये वो जगह है जनाब आप, ये आपको नज़र आ रहे हैं पीछे ये पत्थर नज़र आ रहे हैं आपको ये जो ये ऐसे लाइन बनी ये सारी यहाँ से फिर मेरे शाह साहब गुज़र के जो है यहाँ पर आते हैं और ये आपको नज़र आ रहे हैं ये ये सारा ये देखते जाइए आप यहाँ पर जब आपकी बात हुई है इस कमरे में आप मौजूद थे और ये आपको जो नज़र आ रहा है ये सामने ये ये देखिए ये ये वो आपको जो स्लेट नज़र आ रही है यहाँ पर जो पीर अली शाह साहब हैं यहाँ पर बैठते थे यहीं पर बैठे ये उनके आप कह लें इनको मरीदीन कह लें उनके साथी कह लें ये सही सभी यहीं पे मतलब है आपके साथ इनका वक़्त गुजरा है और ये ये बाहर के मनाजर हैं दरबार से नज़र आ रहे हैं पहले हम आपको इससे कबल लंगर शीज पर भी लेकर गए हैं वो भी जो है ये ये आपको ले कर चलते हैं जनाब लंगर की तरफ ये मेहमान हान है जहाँ पर आपको नज़र आ रहा है ये मेहमान हान है और मेहमान हान हर वक्त जो है लंगर यहाँ पे चल रहा होता है हर वक़्त हर टाइम ये देखें काफ़ी सारे हज़ारों अफराद जो हैं रोज़ाना यहाँ पर लंगर करते हैं सुबह को नाश्ता भी होता है दिन को भी और रात को भी इसने लंगर करना है मेहमानों के ठहरने के लिए भी इनमें बाकायदा जगह बनाई हुई है अभी आपको लंगर खाने की तरफ लेके चलते हैं ताकि आप भी देख सकें कितनी बड़ी तादाद में यहाँ पर लंगर तैयार किया जाता है ये आपको नज़र आ रही है ये इसमें ये रोटियाँ वग़ैरह लेके जाते हैं और ये मेरे इस तरफ आपको ये लेते हैं ये आपको नज़र आ रहा है ये जनाब ये बड़े बड़े देवते जो हैं रखे हुए हैं ये ये सारा लंगर खाना और यहाँ पर ये यहाँ पर जो है यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ ये देख ये आपको नज़र आ रहा है ये यहाँ पर रोटियाँ तैयार की जाती हैं ये आपको नज़र आ रहा है अभी तो क्योंकि खाना तैयार हो चुका है कम्प्लीट हो चुका है ये पहले लंगर जो था पहले तैयार हो चुका है ये भी आप देख रहे हैं अभी दूसरे तंदूर पे जो है वहाँ पे काम जारी है अंदर भी तंदूर लगे हुए हैं और यहाँ पर भी अभी ये आपको नज़र आ रहे हैं ये ये, ये बंदा सलाम जनाब कर रहा है अभी दूसरी तरफ आपको लेके जाते हैं नंगर का एक जिला जहाँ पर आप कह लें सब्जियाँ भी तैयार की जाती हैं जैसे आलू प्याज वग़ैरह दिखर जो मसाला जात हैं वो तैयार किया जाता है उस तरफ आपको लेके जाते हैं ये बाहर है। आप तो देख रहे हैं ये यहाँ से तैयार होता है जनाब सब्जियाँ रखी हुई हैं ये आपको नज़र आ रहा है ये, ये सामने यहाँ से तैयार होता है और ये। अभी चलते हैं बाहर ने पार्किंग भी दी हुई है काफ़ी बड़ी पार्किंग है मेहमान खाना लादा है यहाँ पे और बड़ा किचन में बड़ी सफाई का इंतज़ाम है हलवा तैयार हो रहा था बड़ा गुड़ वाला हलवा जो है वो यहाँ पे तैयार किया जा रहा है और जो अल्लाह के नेक बंदे और बुज़ुर्ग जो होते हैं वहाँ उनके आस्थाने पे पहुँच कर एक बड़े रू परवर मनाजर आपको देखने को मिलते हैं हजरत पीर नसरुद्दीन रहमान का इस्लाम के लिए बड़ी ख़िदम्त हैं बड़े सारे लोगों को दिल बदलिया उन्होंने और बड़े लोगों को उन्होंने इस्लाम की तरफ मायल किया हजरत पी मेरे शाह सरकार सरकारा ने आपको जैसे पता ही है कादियानियत के ख़िलाफ़ ना सिर्फ उनने मुकदमा लड़ा बल्कि उनने मुकदमा फितना कादियानियत को दबाने के लिए पी मेरे शाह साहब ने जो खिदमात सर अंजाम दी वो किसी से डकी चुकी नहीं है ये इस तरफ जो है ये तहारत खाना, है और मर्द के लिए मर्दों के लिए वहाँ पर एक लाइब्रेरी भी थी यहाँ पर काफ़ी बड़ा दरबार है एक लाइब्रेरी भी रखी हुई है जहाँ पर आप कह लें कि पीर साहब की पीर न नसीर न अले रामा की जो है कुतुब वहाँ पर रखी हुई हैं बड़ी सारी तसानी हैं उनकी काफ़ी सारे लोगों को उनके अक़ीदतमंदों को बिलफसूस पता है कि पीर साहब ने जो है इस नाम के लिए बड़ी खदमात की हैं और बड़ी सारी तसानीफ हैं उनकी आपको लाइब्रेरी में भी अभी लेके चलते हैं ये बिल्कुल बाहर इन्होंने स्टॉल लगाया हुआ है ये बिल्कुल उसके करीब हम पहुंच चुके हैं तो ये आपको नज़र आ रहा है ये ये लाइब्रेरी इनकी उनकी ये कुतब यहाँ पर रखी हुई है ये आपको नज़र आ रहा हैं उनकी तसानीफ हैं काफ़ी सारी तदाद में जहाँ देखें यहाँ पर भी जो आपके आते हैं उनके लिए इंतजाम हैं जूतों के लिए उनके यहाँ पर रखे जाते हैं बड़े सारे आप हजारों के दिन रोज़ाना जो है वो तो दरबार शरीफ पर हाजिरी देते हैं और आप उन्हें कह लें कि एक जो कल भी सुकून है उसके लिए अकीदतमंद जो हैं वो दरबार श्री पर हाजिरी देते हैं ये ये आप ही से जनाब ये, ये माशाल्लाह जी किसी ने बकरा लाया ये यहाँ पर दरबार भी पर माद करेंगे और यहीं पर फिर लोगों के लिए आप कह रहे हैं जाएगा ये जी बाहर जाने का रास्ता यहाँ से हम अभी बाहर की तरफ जाएंगे ये ये देखिए असल में मुझे यहाँ पर जो लेके आए हैं जमील भाई हैं बड़े अकीदतमंद हैं यहाँ पे ये यह आपको नज़र आ रहा है ये बाइक सिक्योरिटी भी यहाँ पर हाई अलर्ट है जी हम दरबार शरीफ के दे। अंदर मौजूद हैं और मेरे साथ हादम दरबार अब्दुल रजाक साहब भी मौजूद है इनसे से हम तफसी पूछेंगे मज़ारात के हवाले से कि आप बताइएगा अब्दुल रज़ाक़ भाई कि ये दरबार शरीफ किन किन के हैं और पूरी तफसील से हमें ज़रा गाइड करें ताकि हमारे जो व्यूवर हैं उनको पता चल सके दरबार के बारे में पूरी मालूम ये दरबार हजरत लाला जी साहब बड़े पीर शाह गुलाम मोइनुद्दीन हजरत बाबू जी के साहबजादे पीर शाह गुलाम मोइनुद्दीन और सैद नाब पीर साहब रिशाह अलैह के पोते दोनों भाई हैं साथ ही आपके भाई शाह अब्दुल हक साहब की मज़ार है और फिर आगे आपके साहबजादे बड़े पीर शाह गुलाम नसीरुद्दीन साहब और फिर साथ ही उनके साहबजादे यानी बड़े लाल जी के पीर शाह गुलाम जलालुद्दीन साहब और यानी इस तरह हजरत का ये ख़ानदान के जो फ़र्द हैं ये यहाँ मौजूद हैं ठीक है और पीर न सिरुद्दीन सीर शाह साहब का भी मुजारि भी आपको यही आपने सुना अब्दरजाक साहब हमें तफसीत बता रहे थे अभी आपको जैसे पता है कि पीर मेर अली शाहब जो हैं फितना कादियनीत के ख़िलाफ़ उनकी इस्लाम के लिए बड़ी खिदमत हैं और यही उनका टाइटल है और उसके बाद पीर सिरुद्दीन नसर अलमाना ने इस्लाम की जो खिदमत की और लोगों के जो है दिल बदले उनको जो है अल्लाह की तरफ मायल किया और यहाँ पर एक तसवफ़ का जो है बड़े मुलग इस्लाम थे वो तसवफ़ का एक नया उन्होंने अंदाज़ पेश किया और जो खानकई निज़ाम है उसको परवान चढ़ाया और लोगों को जो आप कह लें कि मज़ारात पे आके जो कल भी सुकून और इत्मीनान हासिल होता है उनमें बोलना शरीफ जो है वो सरफरिस्त है इसके साथ ही प्रोग्राम मल्टी टास्क के साथ बल्क तो अहमद कोजाज दीजिएगा बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़